मन्माथ श्री जगन्नाथ मद्गुरो श्री जगद्गुरो मदात्मा सर्वभूतात्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। श्रोता बंधु अधम प्रशांत श्री जगन्नाथ महात्मा प्रचारक सहस्र कोटि प्रणाम। आपण माने गीतांजलि स्टूडियो माध्यम रे श्रीमद भागवत श्रवण करुछन शांति पाउछन को शांति दबार माध्यम ही आपण प्रचार प्रसार रे शामिल रुहंतु अन्य को श्रवण करिबा पाई सुजोग सृष्टि करंतु। आमर लक्ष्य समस्त शांति रे रहिबा पाई बासंतु श्रीमद भागवत चतुर्थ स्कंद अष्टम अध्याय पठन पूर्वरु नाम संकीर्तन। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे जगन्नाथ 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 पाही माम जगन्नाथ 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 रक्षमा। श्रीमद् भागवत चतुर्थ स्कंद अष्टम अध्याय ध्रुव चरित। नमामि अंबिका सुत चरण पंकज सर्वे देवंकर मध्ये नाम विघ्न राजम जार नाम लंबोदर सर्वविघ्न हरम किरीटी कुंडल कंठे हार मनोहरम तुंग वक्ष स्थल दीर्घ सोहे भुज चारी अजय अभय बर पाशाकुश धारी जहार प्रसन्न बड़े जड़ बुद्धि तुटे निर्मल वचन जेसु रई कंथ तटे मोर प्रति प्रसन्न तू हुअलम्बदरम भागवत भाषा मुहि करी प्रचारम भक्ति जोग मध्ये जेऊ तम भागवत कहिबी चतुर्थ स्कंदे ध्रुवर चरित। पंचम वर्ष बाळ घोर तप कलाम मातार सपत्नी बाके हरिंकी भजिलाम पिता जानु आरोहण भंगेरो समने सप्त ऋषि ऊर्धे जाई बसिला गगने जार घोर तप देखी भृगु मन तोषे धन्य धन्य ध्रुव बोली ऋषि मध्य भाषे जननी सहिते दिशे उत्तर आकाशे दर्शन मात्रे जार सर्व पाप नाशे जीवित रही नर सुखे सत समाम जार भावन लभंति हर इंद्र ब्रह्माम ताहार चरित जेसु प्रणमति सावधाने सर्व पाप हरे मन रहे विष्णु ध्याने अशेष अमृत वाणी ध्रुवर चरित कहे विप्र जगन्नाथ भावे भागवत पुण्य मधुबने सर सती तटे रही मत्रेय कहिले पूर्वे विदुरंकु चाही दुर्गति तारण भव भय निवारण कहे विप्र जगन्नाथ सावधाने सुण सर्वशास्त्र जाणी से कईना नामते ध्रुवर चरित विष्णु भक्त जन हिते मैत्रेयर आगे परा सरमुनि कही विष्णु जन हिते बई स्तव भाव बही पर तत्व ध्यान रत नित्य शुद्ध चिते वैष्णव अग्रणी शिव उमार अग्रते विष्णु दूते हरि कथा कही भाषा परिबंधे मुहि प्रकाशी बीता साधु जने दृढ़ चिते
एणे कर भाव ए दृढ़ बोते भव मारिधि तरीब विष्णु को आदेश सृष्टि कले पद्मजोनी मैथुन प्रकाशे शिव शक्ति रूप घेनी निज कले बर ब्रह्मा बेनी खंड कले स्वयं भुव मनुषत रूप प्रकाशिले मैथुन प्रबंधे उप नीले पुत्र बेने सृष्टि अंश हेतु कन्या इन संगे घेनी प्रिय व्रत से उतान पाद नाम तानी सुगुण सुंदर रूप मोहे तीनी पुराम प्रिय व्रत से उतान पाद नाम तार सृष्टि अंशे मनु वंशे बेनी सहोदरम प्रजार सृजन कले अनेक प्रकार उतान पादर जे हो इले पत्नी बेनी सुनीति सुरुचि जे सुन नर गुण घेनी से बेनी पत्नी क मधे सुरुचि सुप्रिया उतान पादर चिते तार प्रति दया ताहार उदर जे उत्तम पुत्र हुए रूप गुण सुंदर रे जगत जन्म मोहे तार बड़ प्रिय से तान पाद राजा भूषण बसन देई करे दिव्य पूजा अति प्रिय तमासेनी मिसे न छाड़ई पत्नी सुत स्वभावे गौ रव भाव बही सुनीति प्रिय तार सुत ध्रुव नाम रूप गुण सुंदरे मो हित कोटि काम बेनी सुते बेनी धात्री घेनी थामती नित्य पितार समापे दियंती राज सेवा मते एक दिने सुरुचिउ तम कर धरी नृपति समीपे मिले प्रिय भाव भरी उत्तम कुलोके देई रहिला अंतरे नृपति सवार मध्ये प्रिय भाव भरे एमंत समये धात्री ध्रुव घेनी संगे राजार समीपे मिले प्रिय भाव रंगे उत्तम कुकोले देखी ध्रुव स्नेह कलाम पिता कोले बसिबाकू हस्त प्रसारिलाम ताहा देखी कोपटीरे सुरुचि बोलई दुर्भागत नय तोर मुखे लाज नाही ताहा देखी कोपचिते सुरुचि बोलई दुर्भागत नय तोर मुखे लाज नाही आरोहण करी लोडू नृप सिंहासने जे आसन सुपूजित एतिनि भुवने पूर्व तप फले देख उत्तम कुमार नृप बीर्जे उपूजिला मोहर उदर से ही राज सिंहासने बसिबाकु एकम एक कथा विदित भले जानती त्रिलोक निष्ठारे कठोर तप पूर्वे से करई तप फले लभे से दु लवन रदेही जेऊ तपे जेते भोग करंती जगते कहई बालक तुही सुण एक चिते केऊ तपे बसीबु तु राज सिंहासने किरीटी मस्तके जही नमे सर्वजने जानिली मु पूर्वे तोर किछि तप नाही एणु अभागिनी गर्भे उपजिलु तुही एही अनुमाने तोर अल्प पुण्य जान शुभाशुभ फल अनु मान ए प्रमाण राजार कुमार पणे ए जन्म तोहर
नाना सुख भोगे तोर नहीं अधिकार देखाए उत्तम मोर गर्भे जन्म होई नृपासने बसिबाकू योग्य अटईम ए आसने बसिबाकू इच्छा जेबे तोर किंपा जन्म न लभिलु मोहर उदर मैत्रेयवाच एमंत सभार मधे सुरुचि वचन शुणि ध्रुव शोक चिते होइला मौन अंतर्गते कंपिला ता हार निज देही अधमुखे रहिला भू मिकि तुष्टि देई अनुचित उचित न कहे नृपमणि समा मध्ये शुणी से सु रुचि गर्भवाणी ताहार गौरवे से जन तित चित होई सभा मध्ये एक वाक्य न पारिला कही हेमते नृपति गति भावि ध्रुव मने नृपे नमी धात्री संगे गमिला मौने मार्ग जानते व्याकुले न दिशे दस दिश सर्प प्राय पुण पुण छाड़ निश्वास मातार समीपे ध्रुव निज पुरे जाई अश्रु भये लोचनुकम पईतार देही अश्रु कंठ कुंठी तब चन गद गदे नस्पुरई वाक्य मुखे अति मन खेदे एमंत पुत्र मुख सुनीति अनाई छर्ण चित्ते पसारई धात्री मुख चाही तुझे पुत्र घेनी गलु नृपति समीपे किंपाई रोदन करे अति मन तापे मातार वचन शुणी नृपति नंदन ऊर्ध मुखे चाही रहे मिकल बदन पुरजन मुखु शुणी सपत्नी वृतांत सुनीति होइला अति हृदय व्यतीत जननी जानिले पुत्र अपमान पाई पिता ठारु अइला हे मोहा दुख बही मुख लक्ष्मी हारत नदी से सुंदर अति दुखे बुड़ीला जे मोहर कुमरम बेनी करे आकर्षि पुत्र कुकोले धरी मस्त करे कर देई निस्वार संहरी अति म्लान मुख देखी पुत्र कोल करे हृदय लगाई पूछे अति स्नेह बरे मुखे जल सिंचि सेव दनु पोछे लुह किंपाई रोदन करू मोर आगे कह राजार कुमर तुदुल लव प्राणी कर स्वभावे सुंदर गुण अति मनोहर तोते शोक देव कुकी अछई जगते तोते शोक देवा कुके अछई जगते कंपा तु रोदन करू कह मो अग्रते मातार वचन शुणी ध्रुव दुख मन बास्तु गद गद सोरे कहई वचन ध्रुव वाच शुण गो जननी कहूँ तोहर अग्रते राजा महादेई तुब लऊ के मते सुरुचि समाने तोते जानती जगते से राजार प्रिया तुगो दुर्भागा के ममते केऊ मते उत्तम वो लाई तार पुओ मुकिं पाओ धम माता सत्य मोते कह नृप सिंहासने बसी बाकुबेनी भाई से किंपा होइला योग्य मोर भाग्य नाही तोर पुत्र होई मुही अधम के ममते से किंपा उत्तम नाम बहिला जगते मोहर सुकुत किंपा एमंत होइला
उत्तम उत्तम सुख एमते पाइलाम एमंत पुत्रर वाक्य शुणि न सुनीति पुत्रर वचन प्रश्ने दृढ़तार मति शब्द रही निश्वास छाड़े चिंता भरे शिशु कोप शांति अर्थे कही मधुरे स्वभावे राजार नीति भले से जानई सपत्नीर हिंसा वाक्य हृदय न गणई स्वभावे सुनीति से तो कहे पुत्र चाह कह भी सकल मन दे शुण तुहि जानिली नृपति पासे अपमान कथा शुणरे तनय तुहि छाड़ मनु व्यथा सुरुचि वचन शुणी नृपति सम्मुखे तुझे कहिलु बाबू सत्य ये प्रत्यक्षे सुरुचि सुभागा से जे राजपाट राणी सर्वपत्नी मध्ये से बो लाइसी रमणी जन्मांतरे जेणु से अनेक तप कलाम तप बड़े स्वामीर से सुहागिनी हेलाम जानिली निश्चय मोर पूर्व तप नाही से फले दुर्भागा मुहि राजपत्नी होई पूर्वे तोर भाई जेऊ तम तप कलाम तप फले नृसिंह सिंह घासने बसिलाम उत्तम उत्तम पुत्र अति पुण्य तार जन्मिला नृपति सिंहा सने अधिकार शुणरे कुमर मणि स्थिर करी मन सावधान होई शुण मोहर वचन जा कहिले तोर माता सत्य कर मने बसिबार वांछा जदि राज सिंहासने तपे हरि पाद पद्म आराधना कर से विश्व पालन पाई सतगुणाधार परमेष्टि हेले ब्रह्मा जार आराधने जितेन्द्रिय मुनि गण मंदेजा चरणे जेऊ भावे पूर्व जन्मे नाना तप करी नाना रूपे भोग भुंजे नरदेह धरी चंद्रज्योति पाट छत्र चामर समेते नृप सिंहासने बसे बाद्यनाद गीते सिंदूरे मंडित शिर राजवृंद मेले मनगामी तुरंगम चतुरंग बले न थाई व्याधि शरीर जाए सत समाम उत्तम सुजने तांक गुणंती महिमा शुभ राज्य राजपणे बसे अकंटके तार जस गुण पूरे इह पर लोके जे हरि चरणे सेवा करे नित्य नित्य दुखी जन देखी दया करई से चीते सुनिर्मल तत्व ज्ञान नित्य जार चीते सर्वशास्त्र अभ्यास करई शुद्ध मते रिपु षडवर्ग जिणी सत गुणे मती करुणा संपूर्ण दृष्टि बाणी शुद्धा कृति सर्वकाले निरळस गुरुपादे भक्ति सर्वदा सुस्थिर चित सुजन आकृति सुचि मने उपासना निर्मल वचन सभा मध्ये सुपंडित अति विद्यावान प्रकार पालन कार्य अति वीरपण इह परलोक हुए सुजस घोषण बंधुवर्गे धीरपणे अनुव्रते रही वाणिज्य चतुर वाक्य भावे मन मोहि जोषित प्रणय मृदु
वचन बा सीत ब्राह्मण विषय चिते भजत स्वधर्मे जीवन पोषे निज वृत्ति बही बुधंकर भावे जे सा तुके मन दे भागीरथी तीर बास सुतीर्थे मरण सुख भोगी गण मुख्य अतिथि तो सण मंदुजन संगे भोग करे सम तुले दान दक्षिणारे दिन जापई से भले निज विद्या अभ्यास बर्तई निरंतरे नित्य सेवा करे तात जननी पयरे जस धर्म निरंतरे संचे धन प्राय स्वर्ग अपवर्ग बुद्धि अलंकार बहे नित्य वसे साधु संगे मित्र सर्व भूते इतिहास पुराणी दि शुणे सुद्य चीते विपदर काले धर्य बहे नीते चीते संपद आगमे क्षमा बहईनी रते विद्या पढ़ी गबीरसा गर प्राय रहे पात्री दान समर्पी उदास भाव बहे जस धर्म लभी बारे नित्य करे मती स्वर्ग मोद शुद्ध फल स्वभावे सुकीर्ति नित्य साधु संग मेल दूढ़े करे आशा पितृ मातृ पाद पद्मे करई श्रुशुषाम दिन जने दया करे साधु कार्ये रत रिपु गण जय कारी भुवने विदित गभीर वचन तार बदनु प्रकाशे उत्तम उदार बुद्धि प्रिय उपदेशे समदर्शन करी प्रकृति धरई एणे गुण धरे जार पूर्वे तप थाई जेणु पूर्वे तोहर मोहर तप नाही ए जन्म लोलिले पुत्र पाइबा ता कहीं मान अपमान जे फलई पूर्व फले एहा न जानिन प्राणी भ्रमंती सयले आपणा अर्जिला कर्म आपणे भुंजई विधातार बोले कर्म अन्यथानु हई एणु तु न कर शोक कर्म कुआदर मोहर वचने पुत्र कोपतु संगर एमते मातार बाणी सावधाने सुनी सुनीतिर पुत्र धीर मने मने गुणी जननी बदन चाही बेनी कर जोड़ी कहे शोक गद गदे माता पादे पड़ी ववाज जननी मोहर वाक्य मन दे शुण मोते तु बाड़क केबे हेन मण पवित्र मनुर वंशे जन्म जेबे मोर उदान पादर बीर्जे उदरे तोहर तुझे बोलू तपव्रत संपद कारण कहिबू तोहर आगे स्थिर मने शुण संसारे दुर्लभ पद जेऊ तपे पाई निर्जन दुर्गम मने साधिब ही मुई एते मात्र आज्ञा मोते दिय शुद्ध चिते आशीर्वाद कर तप साधई जे ममते मैत्रेवाच एमंत निश्चय वाणी शुणी पुत्र मुखे सुनीति कपाड़े कर दे मन दुखे एही रूपे ध्रुव वाक्ये दृढ़े शुणी माता पुत्र मुख चाही मने कला गुरु चिंता
बोलई मोहर गर्भे जात ए कुमर राजार आत्मसम्भूत तेज ए प्रखर क्षेत्रिय स्वभाव बहे दुर्गम चरित्र तपफल श्रवणे कल पिलांतर्गत तेजवी राजई देहे तपन पराए अवश्य गमिब तपे जानिली निश्चय केबे हे नहिब मोहर वचने न जानी मु उपदेश कहिली अज्ञाने एहार सुंदर मुख न देखि सम्मुखे निमिष कोटिए जुग होइब प्रत्यक्षे कि बुद्धि करिबि पुत्र केमन्ते रहिब दुर्गम संकट मोते संचिला दहिब हेमंत विचारी से पुत्रर मुख चाहि बोलई सुनीति मने दुख के दबही शुण पुत्र सावधाने मोहर वचन केबे हे नकर पुत्र तपकु गमन तोते आज्ञा देवाकु मोहर साक्य नाही तु पंच वर्ष बाळ सुकुमार देही तथापि कहिबी शुण सावधान चिते राजार नवरे अछि सपत्नी आयते तार वाक्य निर्घते मोहर प्राण दहे श्रावण रधारा प्राय अश्रुजल बहे एबे तो वनगमन शुणी मोर मन समुद्र तरंग प्राय उल्लळ नयन नदी प्राय बहे लुह केबे न रहे कह पुत्र एबे मुकी करिबि उपाय स्वभावे मु एक पुत्री विधाता भी आणे तोते न देखिले चित्त धरिबि केशने तुम ओर अंध दृष्टि तोर पछे थाई तोते हईराइले मुही केमते जियई पुत्र जन्म नहिबारु पाई मने बथा तोर प्राप्ति अर्थे केते पूजिली देवता उच्छ चंद्रायण उपासीण व्रत कली से व्रत साधने पुत्र तोते मु लभिली तोर मुख चंद्र दय देखि मोर मन समुद्र तरंग प्राय उछुले नयन आनंद पय जे पुरे मोहर बेनिस्तन गलित हुई देखि तोहर वदन तोर मुख न देखि मोहरंग तापे तक्षणे शीतल हुए मिलिले समीपे मोहर हृदय कितु निदित्र स्तन्य पाने वस्त्र आच्छादित दुग्ध मोधित बदने तोहर शीतल वाक्य कर्णे शुभे जेबे सपत्नीर वाक्य ताप हृदय न भावे विलम्ब तो निद्रा देखि मोहर हृदय पद्म जेबे चाहिताई आतिथ्य उदय बाळक खेळण खेळा खेळिबार अर्थे गृहरु बाहर होई मिळु जेबे पथे तोहर विलम्बे हृदय बेनिस्तन मोर चंचले स्रवई जेने मेघे जलधार तु एबे तपस्या अर्थे जीवु जेबे हटे मोर पंच प्राणर जे मिलिब क्रंटागते अति तापे तापिबि मु तोहर गमने केमन्ते छातीण पुत्र जीवु तुहि मने एवं त वचन शुणी जननी वदने चिंता मात्र न रहिला से ध्रुवर मने एमते अनेक मते बोधिले रे सुनती न शुणी से माता बाणी नृव महाजती निष्ठुर हृदय पादे दरि करी नमस्कार मंगल मुहूर्ते ध्रुव होइला बाहर जननीर मन स्नेह पछे पछे गला चलते राजार पुरे केही न देखिला बाळक बाळ आदित्य प्राय पथे जंत अनुकूल पवन बहिला अकस्माते पवने चलित वन लता तरु गण हस्त प्रसालिला प्राय करन्ति कल्याण कानने पशिला ध्रुव गोविंद सुमरि जननी चरण ध्यान हृदय रे करी भूमिकि अनाई से अनेक दूर गला गहन कानने राज पथन पाइला क्षुदा तृषा आकुल से अति दुख मने वृक्ष तले बसिला आदित्य अवसाने बाळक भाळई मने चौदिगे चाहिँ काहाकु पुछिबे मोर संगे केही नाही मेनि चक्कु बुढ़ी से कृष्ण कुसुमरई वन जंतु भय ध्रुव पुणीय नाई तार पूर्व तप फले से घोर कानने सायंकाळे समीपे मिलिले मुनि जने पर्वत कानन धूम जल अग्नि पथे बाळ बुद्ध बनिता दुर्बल व्याधिग्रस्ते
पूर्व भाग्य थिले प्राणी दुष्टरु तरई भाग्य न ग्रह यत्न करमते मरई राजार कुमर काहीं काहीं वनवास दैव घटन देखे धर्मर विश्वास एणु निज कर्म को करिब नमस्कार जहार उपरे नाही प्रभु अधिकार जार दही शुभ शुभ पुण्य बल थाई मने न कल्पिले अकस्मात से मिलई जार तही शुभ शुभ पुण्य बल थाई मने न कल्पिले अकस्मात से मिलई सत्वर जतम बड़े करी आकर्षण नाना स्थाने करू थाई गमनागमन शरीर संपद पत विविध विष्टित तेज बल सहाय से उद्यम समर्थ पुण्य बल थिले से समस्त फल पाई पूर्वे न अर्जिले लोड़ी पाइबटी काहीं चक्षु मेली चाहते देखिला मुनिगण तेजे विराजमती जेने सूर्यर किरण ललाटे तिलक दुर्वावेणी कर घेनी हुआ होती ध्रुव आगे मुहामुनि कृष्णजीन परिधान पवित्र उतरी उन्मील लोचन अक्ष माला करे धरी कसाय वसन सूक्ष्म उतरी प्रकाशे सुगंध विभूति रुचि कले बर दिशे अकस्माते मिलिले अगाध किरी निधि तय काल ज्ञाता ज्ञान गुणे गुण निधि अकस्माते मिलिले अगाध किर निधि तय काल ज्ञाता ज्ञान गुणे गुण निधि अमृत वचन कि वने वर समति क्षीर सिंधु मध्य हंस प्राय के दि समति हेमंत मुनि कि ध्रुव सनिधरे देखी संग्रह संभ्रम अचित उठिला आसन उपेक्षी कपाड़े कर संपुट दे दृढ़ मने मुनि कि प्रणाम कला हरस वदने आनंदे मुनि पाद ध्रुव कर जोड़ी कहई कोमल वाणी विनय आचरी ध्रुववाच उतान पादर वीर्जे सुनीति उदरे शरीर बहिली मुहि एव संसारे ध्रुव नाम बोलाइय ध्रुव नाम मोर निर्मल मानसे मुहि मंदिर बाहर अनाथ होई मिलिली ए घर कानने सनाथ होइली एबे तुम्भ दरसने निर्लज शरीर मोर एणे कार्य नाही वंचिति होइली नृप सिंहासने मुहि पूर्वे कोटि जन्मे मुन कलि तपराशि एबे चित कल्पे नृप सिंहासने बसी एणु मुनिरास चिते पशिली बनस्ते स्थिर भावे मन मन रहे अंतर्गते हेमंत ध्रुवर वाणी शुणी मुनि गणे तार मुख चाहीण कहंती जणे जणे स्वभावे मधुराकृति सुखी चीवदन अमत अधिक कहे मधुर वचन सदय हृदय वसी ध्रुवर समक्षे अनुरागे मुनि कहंती एके एके ऋषिगण वाच आहो बाळ विशा लक्ष महाराज सुत विचारी न पारिलु तोर अंतर्गत निवेद्य कारण तू आम्भर आगे कह तोर बाके आम्भ चिते लागिला संदेह स्वभावे बाळक तोर अर्थ चिंता नाही राजपुरे जननीर संगे थाउ तुही आदि व्याधि न देखो तो तोहर शरीर निर्वेद कारण कह आम्भर छामुरे जुवा काले भोग जेबे न लभंती नरे स्वभावे वैराग्य जात
हुए ता शरीरे सप्तदीपपतिर तु कुमार स्वभावे कि कारण कानने पशिलु बाळ भावे जुवान मृद नहु व्याधि देहे नाही बाळ काळे अन्न पशिलु काही पाईं एमंत प्रकारे सुनी मुनिक वचन गद गद वाक्य कहे नृपति नंदन रोवाच सुनिमा सकल ब्रह्म मुनिगण धीरे निर्वेद कारण कहू तुम्हर छे राजसेवा अर्थे मोते जननी पे शिला मोर धात्री पिता आगे नहीं प्रवे शिलाम पितांक चरणे मुही नमस्कार कली पितांक चरणे मुही नमस्कार करी उभा होइथिली धात्री वस्त्र करे धरी मोर भाई उत्तम को देखी पिता कोले मुही बसीबा को जाई धैली अंचले ताहा देखी सुरुचि मो माता सपतणी अनेक उभर्सिले शेष पत्नी भाव गेनी अपना पुत्र को कला उत्तम स्वभावे अनेक निंदिला मोते निंदित प्रस्तावे अभागिनी गर्वे हेला जनम तो होर देख अति भाग्यवंत मोहर कुमर ए गर्वे जन्मिले नृप सिंहासन पाई मोर गर्भे जन्म किंपा न लभिलु तुहि तोहर मातार पूर्वे किछि तप नाही से गर्भे जन्मिलु सुख लभिलु तु काहीं दुर्भागार पुत होई नृप सिंहासने तोर पुण्य नाही एथे बसिबु के सने हेमंत प्रकारे से जे मोते निंदा कला दिक दिक जन्म बोली बहु जिंका सिलाम मुही कांदी कहिली मो जननी अग्रते तप करिबा कु माता आज्ञा देले मोते बुइले संसारे सार तपस्या कारण उच्च नीच मध्ये देख संस्कार ब्रह्मण नृप सिंहासने जेबे बांछा अछि तोर एबे नरधे पुत्र तपसिद्ध कर एमते जननी मुखु पाई उपदेश तपस दे घोर बने होइली प्रवेश निर्वेद कारण मुख हिली तुम्भ आगे बने पशि भाळ इमु बाळक स्वभावे हेमंत ध्रुवर वाक्य सुनि मुनि गण परस्पर चाहि सबे बोलंती पुण ऋषिगण उवाच देख ए क्षत्रिय तेज संसारे दुस्तर बाळक शरीरे तेज अतिशय प्रखर पुणी ध्रुव मुख चाहि बोलंती उत्तर आम्भरे कि साधा कर्म तोर उपकार तोर मनरथ आम्भे जानिबु केमते भ्रांति छाड़ी कह बाबू आम्भर अग्रते ध्रुववाच शुणीमा मो मुनि जने मोर मनरथ पितार दुर्लभ पुत्र उत्तम मो भ्रात पितार समीपे बसे नृप सिंहासने ताहाकु मोहर किछि आन नाही मने तुम्हें मोते साहा हुआ ए घोर कानने
उपदेश दिय मोते निस्तार कारणे शरीर बाळक मोर बुद्धि बाळ नोहे कहिबि तुम्भर आगे चितर निर्णय मोर कथा कहिता शुणिमु निजने केऊ कारण मु पशिली घोर बने मोर कथा कहिता शुणिमु निजने जेऊ कारण मु पशिली घोर बने जे पदकु पूर्वे तपे केही लभी नाही इंद्रवादी देव तांकु गोचर न होई तिलक उपरे सर्व बंदित जे स्थान तही बसी भुंजीविक पई मोर मन मोर पितृ पितामह जहान पछले कल्प कल्पांतरे जहा न पाइबे भले से भुवने जे भावे बसी बही मुही तहीं उपाय मोते कहबा बही धन राज्य भोग मोर प्रयोजन नाही एते कही मुनिक चरणे प्रणमयी नुवर वचने हर शीत मुनि जने अन्य अन्य मिली से करंती तुष्कमने मरीचुवाच शुण हो नृपनंदन कहूँ तोर आगे सर्ववेद पुराणक शास्त्र अनुभवे विष्णुर चरणे सेवा करे जे निश्चय इह पर लोके सेवान छित फल पाए अन्य देवंकर तप अनुभव स्मरे विष्णुर प्रसन्ने भोग भुंजे निरंतरे अत्रिवाच अत्रि कहे शुण बाबू सुनीति कुमार नारायण संत से निर्मल तप कर से परम पुरुष जहाँ तोष होई मनर वांछित फल अधिके दी अक्षय स्थान रे तार हुए अधिकार विघ्न करि न पारंती सुरासुर नर सत्य ए वचने मोर कर हरि ध्यान अल्प दिने लभिबु अक्षय दिव्य स्थान अंगिरा वाच अंगिरा कहती शुण नृपति कुमार सर्वे भावे गोविंद चरणे आश्र कर विश्ववस्तु अभ्यंतरे जहार निवास आत्मारूपे सर्वभूते जहार प्रकाश अग्रस्त ले बसीवा को इच्छा जेबे तोर एक मने जलय कर श्रीहरि पयर कुलस्तवाच परम धाम परम ब्रह्म परा पर नाही विश्ववाह अभ्यंतरे जार विश्व देही से हरि चरणे ध्यान कर दृढ़ चिते त्रैलोक्य दुर्लभ स्थान लभिबु जेमते पुत्रुवाच पुत्र कहे शुण आहे मोहर वचन जे यज्ञ पुरुष अंगे एतिनि भुवन ताहार प्रसन्न जे दुर्लभ लभे प्राणी मु एहा जानई सर्वशास्त्र परिमाणी पुलह उवाच पुलह कंति ध्रुव शुण एक मने इंद्रादि दुर्लभ स्थान लभि बुझे सने घोर तपे विष्णु चरणे आश्र कर दुर्लभ आसने बसी भुंज भोग सार विष्णुर चरण सेवा जे जन करती इह पर लोके से वंचित फल पाती अन्य देवंकर सेवा फल अल्प दिन विष्णुर सेवन फल अक्षयटि जान वशिष्ठ वाच वशिष्ठ कहती शुण
नृपति नंदन तपबले वासुदेव नृढ़े कर ध्यान परम कैवल्य दाता प्रभु चक्रधर जहार प्रसन्ने तुटे ए घर संसार शुणी ध्रुव बेनी कर सिरे देई तो से पुण पुण प्रणमिला भक्ति विश्वासे ध्रुववाच तुम्ह उपदेश जेबे हरिंकी भजीबी उपाय कहिबा मोते केमते लभिबि सांख्य जोग किबा तप जप मंत्र ध्याने प्राणायाम बले किबा निश्चल आसने जेमते पाइबि अल्प दिने तप करी स्वभावे बालक मुनुई ब्रह्मचारी जेऊ आराधने मिले विष्णुर चरण प्रसन्न बदने मोते कह मुनि गण ऋषि गण एमंत बालक वाक्य शुणी सर्वमने विचार कहंति पुण पुणी ऋषिगण उवाच कहंति ए ध्रुव शुण निर्वाण प्रकार जेऊ आराधने निस्त रमती सुर नर प्रत्याहार बले जेबी सय इंद्रीगण बाहर भितरे मन करई भ्रमण इंद्रिय विषय मन निश्चले निरोधी गुरुवाक्य साधी बजे विधान संपादी जाग्रत स्वप्न मेऊ भयुवस्थाने पांचम्रण निरोधक रिव तत्व ज्ञाने बाह्य अंते जल घटे गमन जे सने सेई भावे सर्व घटे देख दिव्य ज्ञाने नाभि चक्र ऊर्धे देख दशई अंगुले पीतवर्णे प्राय दिशे हृदय कमले द्वादशर मध्ये पद्म जे केशर अग्निचंद्र सूर्य रहे मंडल आकार तार मध्य ध्यान करी चिंत दिव्य रूप सर्वभृताय सय जे पु रुषतम कल्प से ही स्थान बस तुआ सन दृढ़ करी द्वादश अक्षर मंत्र जपर हृदय धरी ओंकार प्रथमे भा गवत नाम धरी नम वासुदेवाय तु निश्चले उचारी द्वादश अक्षर मंत्र राजये बोलाई एही मंत्र जपिले प्रसन्न भाव ग्राही एही मंत्र पूर्वे जपी स्नायमुभ मनु सृष्टिये तु साध्य कला ब्रह्मानी जतनु ताहारे संतोष जे हो इले वासुदेव जार भावे साध्य कला संसार विभव एही मंत्र जप कर एकचित होई अर्ध ज्ञाने गले मुनि उपदेश होई एही मंत्र जप कर एकचित होई अंतर्ध्याने गले मुनि उपदेश देई मुनिंकर उपदेश हृदय सुमरी हरिभक्त जन अर्थे कहिली विस्तारी साधु जने एही भावे दृढ़कर चित्त संसार निस्तारे कहे दास जगन्नाथ साधु जने एही भावे दृढ़कर चित्त संसार निस्तार कहे दास जगन्नाथ इति श्रीमद्भागवते महापुराणे परमहंसां संहितायां चतुर्थ स्कंदे ध्रुव चरिते अष्टम अध्याय श्रोता बंधु यही नहीं जीवा विरती जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ।